الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئة اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال تعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم حاضرین محترم دو مقامات سے میں نے قرآن مجید کی تلاوت کی ہے دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور پھر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے خلاصہ اور مفہوم یہ ہے آیتوں کا کہ دنیا میں سکون و اطمینان اگر چاہیے تو وہ صرف اور صرف اللہ کے ذکر میں ہے اللہ کی یاد میں ہے مختلف لوگ مختلف چیزوں میں سکون ڈھونڈتے ہیں لیکن حقیقت میں سکون اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہے اس کے ذکر میں ہے بہت سی چیزیں ہماری آسائش کے لیے آرام کے لیے ہوتی ہیں لیکن سکون جس چیز کا نام ہے وہ ان سے حاصل نہیں ہو سکتا آدمی گدے خریدتا ہے صوفے خریدتا ہے ایئر کنڈیشن لگاتا ہے تو یہ ایئر کنڈیشن ہمارے جسم کو تو ٹھنڈا کر دیتے ہیں لیکن ہماری روح کو ٹھنڈا نہیں کر سکتے کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو ایئر کنڈیشن میں سوتے ہیں لیکن دن ان کے بے چین ہوتے ہیں سکون نہیں ہوتا کیونکہ سکون کی دولت تو اللہ رب العزت کے پاس سے ملتی ہے جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں صبح و شام ان کے قلوب کو اللہ تعالیٰ اطمینان عطا فرماتے ہیں ورنہ دنیا کا معاملہ یہ ہے کہ کار دنیا کیسے تمام نہ کر دنیا کا کام کوئی آدمی پورا نہیں کر سکتا چاہے جو کچھ بھی ہو جائے کتنا ہی کچھ کر لے پھر بھی کچھ کرنے کی خواہش رہتی ہے اور جتنی بھی خواہشیں دل کی پوری ہو جائیں تب بھی آدمی اگر کسی سے آپ یہ پوچھیں کہ بھئی دنیا میں جس کام کے لیے آئے تھے تم یا جو تمہاری خواہشیں تھیں آرزوئیں تھیں پوری ہو گئیں تو کوئی آدمی آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو یہ نہ کہے کہ اور بھی ہیں کچھ اور بھی ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے بہت نکلے میرے ارمان دل کے پھر بھی کم نکلے تو جتنا چاہے کوئی دنیا میں اپنی آرزوئیں پوری کر لے حسرتوں کو پورا کر لے لیکن پوری نہیں ہوتی اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا جو ہمیں حاصل کرنے کے لیے ہمیں پانے کے لیے محنت کرتے ہیں کوششیں کرتے ہیں حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ یہ کیا لنہدینہم سبلنا کہ ہم ہاتھ پکڑ کر انہیں پہنچا دیتے یہ نہیں کہا کہ ہم راستہ بتا دیتے ہیں راستہ بتانا تو یہ بھی ہوتا ہے نا دور سے کھڑے ہو کے کہہ دیا بھائی سامنے چلے جاؤ وہاں سے سیدھے ہاتھ پہ مڑ جانا کچھ دور جاؤ گے تو وہاں ایک مسجد آئے گی وہاں سے الٹے ہاتھ پہ مڑ جانا ایک طریقہ تو یہ بھی ہے راستہ بتانے کا لیکن ایک یہ ہے کہ ایک آدمی اس کا ہاتھ پکڑے اور کہے کہ آئیے میں چھوڑ کے آتا ہوں اور جا کے سیدھا جو پتہ آپ کا مقصد ہے وہاں جا کے سیدھے دروازے پہ چھوڑ دیں تو بات یہ ہے کہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں محنت کرتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے کہ چاہے ان کا دل ٹوٹتا ہو ان کی آرزوئیں پامال ہوتی ہوں حسرتوں کا خون ہوتا ہو لیکن وہ اللہ کے لیے اپنے دل کو توڑ لیتے ہیں لیکن اللہ کے احکام کو نہیں توڑ اپنا دل توڑ لیتے ہیں لیکن اللہ کا حکم نہیں توڑتے
इसी का नाम तक्वा भी है कि आदमी चाहे तन्हाई में हो चाहे मजलिस में हो अल्लाह के अहकामात को पूरा करे, अल्लाह का खौफ दिल में हो। और गुनाह ये नहीं है कि लोगों के सामने तो हम बच जाएं, लेकिन जब हम अकेले में हों तन्हाई में हों तो फिर गुनाह के काम, हमें कोई रोकने वाला नहीं, हमें कोई डर नहीं किसी का। तो असल ये है कि आदमी चाहे तन्हाई में हो चाहे मजलिस में हो अल्लाह का खौफ उसके दिल में हो। अकेले में हो तब भी आदमी ये सोचे कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं। और इस बात को मैंने कई मरतबा बयान भी किया कि इस्तेहज़ार इस बात का कि अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं अगर हमें हासिल हो जाए तो फिर गुनाह करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाए, क्योंकि जब किसी इंसान को ये पता चले कोई मुझे देख रहा है तो गुनाह नहीं करता वो। हत्ता कि अगर किसी छोटे से बच्चे के बारे में ये तसव्वुर है कि झीरी से झांक कर वो मुझे देख रहा है तो गुनाह नहीं करता कि कोई देख रहा है, चाहे वो बच्चा ही छोटा। लेकिन अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत के बारे में ये हमारे दिल में इस्तेहज़ार हो जाए कि अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं, यकीनन देख रहे हैं, तो गुनाह कैसे हो। तो बहरहाल जाहदू फीना लना दियन्ना सुवर्णा का मतलब ये है कि आदमी को कोशिश करते रहना चाहिए, मेहनत करते रहना चाहिए। जिहाद के माने भी कोशिश करने के ही। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल मुजाहिद मन जाहदा नफ्सा। असल मुजाहिद और हकीकत में मुजाहिद वो शख्स है जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करे। आज आप देखिए हमारे पास गुनाहों के आलात हैं, हमारे हाथों में भी हैं, जेबों में भी हैं, घरों में भी हैं, कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ हम गुनाह ना कर सकते हों और हमें कोई हाथ पकड़ने वाला नहीं। बल्कि अब तो हज़ारों की मौजूदगी में भी गुनाह कर सकता है आदमी, आने वाहिद के अंदर कहीं से कहीं पहुँच जाता है। तो गुनाह के रास्ते तो चौपट खुले हुए हैं, लेकिन एक खुदा का खौफ ही ऐसी चीज़ है जो हमें गुनाहों से रोक सकता है। इसलिए आदमी तन्हाई में हो, मजलिस में हो, सबके सामने हो, बस अगर अल्लाह का खौफ उसके दिल में है तो गुनाह से वो रुक सकता है। लेकिन अल्लाह का खौफ नहीं है तो फिर बेहया बशोहर तिकाई गुन, आदमी बेहया हो जाए जो चाहे करे। सिर्फ अल्लाह ताला से हया, अल्लाह ताला का खौफ अगर दिल में है तो इंसान डरता है। वरना आदमी दीनी शायर का मजाक उड़ाता है। अल्लाह ने जिन चीज़ों को शाइरुल्लाह कहा है, अल्लाह के शाइर हैं, उनका मजाक उड़ाता है। हालांकि कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया कि जो शाइरुल्लाह हैं उनका उनका तुम उनकी अजमत तुम्हारे दिल में होनी चाहिए। जिस आदमी को अल्लाह ताला के शाइर का एहतराम होता है उसके दिल में अल्लाह ताला का खौफ होता है, तकवा होता है। पहले ज़माने में जब लोग उम्रे के लिए हज के लिए जाते थे अपने साथ हदी ले जाते थे। हदी का मतलब है कुर्बानी के लिए जानवर, जो वहाँ जाके ज़िबा करना होता है उसको हदी कहा जाता है। तो वो साथ में लेके जाते थे और उसकी ख़ास अलामत होती थी कि उसके गले में एक हार सा डाल देते थे, कलावा जिसको कहते हैं वो डाल देते थे, जिससे ही पता चलता था कि ये जानवर कुर्बानी का जानवर है, इसको कुर्बानी के लिए हम लेके जा रहे हैं। तो लोग बड़ी अजमत करते थे, उसका बड़ा एहतराम करते थे। आज हमारा तो मामला ये है कि जानवर कुर्बानी का है, उसका नाम अदाकारों और फनकारों और हिंदुओं के नामों पर हमने उनका नाम रखा हुआ है। अल्लाह ताला माफ़ कर, उसके नाम से हम हंसी भी कर रहे हैं, मजाक भी कर रहे हैं। तो याद रखिए कि इन चीज़ों का मजाक नहीं है, ये अल्लाह ताला के शायर में से। उठ के खड़े हो जाते थे लोग, चाहे वो काफिर ही क्यों ना हो, जब देखते थे कि ये उम्रे के लिए या हज के लिए जा रहा है और ये जो इसके पास जानवर है ये कुर्बान करने के लिए ले जा रहा है। बड़ी अजमत थी उनकी उस जानवर के लिए। और हकीकत भी है, मैं भी कई मरतबा ये बात सोचता हूँ, दिल में आती है कि हमसे तो बेहतर हैं, अल्लाह के लिए अपनी गर्दनें पेश कर रहे हैं अल्लाह के सामने, कुर्बान हो रहे हैं, हमसे तो सर के बाल नहीं कटाए जाते, एक ख्वाहिश पूरी नहीं करते हम, लेकिन ये तो अपनी जान से जा रहे हैं अल्लाह के लिए, हमारी जगह अपने अपनी जानों की कुर्बानी दे रहे हैं। जानवर असल में क्या है, असल कुर्बानी तो हमारी, लेकिन अल्लाह ने अपने फजल व करम से हमें तो बख्श दिया और कहा कि तुम जो हमने जानवर अपनी मखलूक पैदा की एक दूसरी उसको ज़बह कर दिया करो, हम समझेंगे तुमने अपने आप को पेश कर दिया। तो इसीलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला को लयनाल्लाहा वला दिमाऊहा, अल्लाह ताला को इनका गोश्त और खून नहीं पहुँचता, वला की यनालुहु तक्वा मिनकुम, तक्वा मिलता है अल्लाह ताला को, तुम में जो तक्वा है, तुम अल्लाह के लिए जो कुर्बान कर रहे हो असल वो चीज़ अल्लाह तक पहुँचती, वरना अल्लाह को ना तुम्हारे गोश्त की ज़रूरत है ना खून की ज़रूरत।
लेकिन अल्लाह ताला ये देखते हैं कि किसके दिल में तकवा है, कौन अल्लाह के डर से और खौफ से ये काम कर रहा है, इसमें कहीं दिखलावा तो नहीं, रियाकारी तो नहीं, इन चीज़ों से बचिए। तकवा असल चीज़, इसी तरीके से गुनाहों से असल में बचना, यही इसी का नाम तकवा है। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने जब पूछा, या उन्होंने किसी से पूछा कि बताओ कि अगर दोनों तरफ झाड़ियाँ हों और झाड़ियाँ भी कांटेदार हों और तुम्हें वहां से गुजरना पड़े और रास्ता तंग हो तो तुम कैसे गुजरोगे, फरमाया कि एहतियात से गुजरूंगा। कहा कि एहतियात क्या करोगे, कहा कि अपने कपड़ों को अच्छी तरीके से सुखेड़ लूंगा ताकि मेरे कपड़े कांटों में उलझ ना जाए। फरमाया कि बस यही मिसाल गुनाहों की भी है, तुम इस दुनिया से ऐसे गुजरो अच्छी तरह सिमट सुखेड़ सुखड़ कर कि कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया के कांटे तुम्हें लग जाए, तुम्हारे कपड़ों को लग जाए या तुम्हारे जिस्म में चुभ जाए। तो जिस तरीके से उस तंग जगह से इंसान अपने कपड़ों को और अपने जिस्म को बचाने के लिए जो है वो बहुत एहतिमाम के साथ गुजरता है, इसी तरीके से इस दुनिया से इस तरह से गुजर जाओ कि गुनाह के करीब भी मत जाओ, गुनाहों से बचो और एहतिमाम उसका इस तरह से करो जैसे कांटों से अपने आप को बचाते हो, अपने कपड़ों को बचाते हो, इसी तरीके से इस दुनिया के जो गुनाह हैं, आरजुएं हैं, ख्वाहिशात हैं, उनसे अपने आप को बचाते। याद रखिए हमारा जो नफ्स है, अल्लामा बोसीरी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि इंसान का नफ्स दूध पीते बच्चे की तरह है। जिस तरह दूध पीता बच्चा होता है, अगर माँ बाप उसका दूध ना छोड़ाएं तो वो सारी ज़िंदगी ना छोड़े, इसलिए माँ बाप जब उम्र हो जाती है दूध छोड़ाने की तो पूरी कोशिश करते हैं। अब चाहे बच्चा रोए लाख सर पटके, लेकिन अगर माँ बाप ये मेहनत ना करें, उसका रोना देखते रहें और कहें कि साहब बच्चे को बड़ी तकलीफ हो रही चलो पिला दो, तो जवान हो जाएगा लेकिन दूध पीना नहीं छोड़ेगा। इसी तरीके से गुनाह नहीं छोड़ता नफ्स इंसान का जब तक कि हम गुनाह न छोड़ें, छोड़ाएं नहीं, अपने नफ्स से गुनाहों को छुड़ाना पड़ता है। अगर हमें ये स्वामी सोचते रहें कि साहब इस गुनाह के छोड़ने में तो बड़ी तकलीफ हो रही है, इस गुनाह के छोड़ने में तो बड़ी तकलीफ हो रही है, नज़र हटाने में तो बड़ी तकलीफ हो रही है, फला गुनाह करने में बड़ी तकलीफ हो रही है, तन्हाई में इंसान एक गुनाह कर रहा है, इंटरनेट पर बैठा हुआ है वो गुनाह हो रहे हैं, अब वहाँ कोई भी नहीं है, लेकिन बस वहाँ गुनाहों से बच जाइए, यही हमारे तकवे का हिसाब है, यही है जो इम्तिहान है कि तन्हाई में कोई नहीं देख रहा है, अल्लाह तो देख रहा है, और असल यही है कि अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं। बस अगर ये इसका हमें इदराक हो जाए, एहतिमाम कर लें, तो फिर चाहे कहीं कोने खुदरे में बैठे हों इंशाल्लाह गुनाह नहीं हो सकते। और जब इंसान बेहया हो जाता है तो फिर मजलिस में भी गुनाह करने से कतराता है, सबके सामने भी गुनाह करता है। आज कितने गुनाह ऐसे हैं जो हम सरेआम करते हैं और हमें ज़र्रा बराबर उसमें कोई हया नहीं आती, शर्म नहीं आती, हमें उसको बल्कि गुनाह को गुनाह भी नहीं समझते और धड़ल्ले से वो गुनाह करते हैं, कहते साहब इसमें कौन से गुनाह की बात, और बाकायदा यानी ये भी कहते हैं इसमें कौन से गुनाह की बात, मैंने कौन सा गुनाह कर लिया, यानी सारे गुनाह के काम करके हम कहते हैं मैंने कौन सा गुनाह कर लिया, बेहयाई के साथ और बेगैरती के साथ अलल ऐलान जब गुनाह किए जाते हैं, अल्लाह की पकड़ और अल्लाह का अज़ाब उन्हीं गुनाहों पर आता है। जो गुनाह इंसान छुप कर करता है तो किसी न किसी दर्जे में, किसी न किसी दर्जे में उसके अंदर हया है, वो कम से कम औरों के लिए सबब नहीं बन रहा, लेकिन जो लोग खुल्ला खुल्ला गुनाह करते हैं और सबब बनते हैं दूसरों के लिए भी, मसलन कोई आदमी ऐसा है कि बज़ाहिर दाढ़ी भी रखी हुई है, टोपी भी ओढ़ी है, लेकिन गुनाह के काम कर रहा है, धड़ल ले वो कहेंगे वो भी तो कर रहा था, देखो उसको मिसाल बना लेते हैं तो वो सबब बन जाता है। याद रखिए कि हमारा एक एक अमल लोग देखते हैं, अच्छी तरह से देखते हैं और दूसरों को भी कहते हैं कि साहब हमने ऐसा देखा, इसलिए अपने कौल व अमल से फेल से अब दूसरों को गुनाह का जरिया मत बनिए आप। तो इंसान का नफ्स तो दूध पीते बच्चे की तरह है, जिस तरह अगर दूध छुड़ाया ना जाए तो वो नहीं छोड़ता, इसी तरीके से अगर गुनाहों की आदतें हम तर्क नहीं करेंगे, गुनाहों को नहीं छोड़ेंगे, कोशिश नहीं करेंगे, तो उसके नतीजे में गुनाह इंसान करता रहता है। फिर बाज़ोकात ऐसा होता है, देखिए जिन लोगों को आदत होती है, मसलन जिन बच्चियों को बचपन से आदत पड़ गई स्कर्ट पहनने की, जांगिया पहनने की, पजामे नहीं पहनती हैं, शलवारें नहीं पहनती, तो अगर वो बड़ी भी हो जाए उस लिबास को बुरा नहीं समझती, क्यों बचपन से पहनते चली आ रहे। इसीलिए कहते हैं कि बचपन ही से बच्चों को आदत डालो ऐसी, ताकि बड़े होकर भी वो हया को समझें। मैंने पहले भी बताया था गालिबन अहले अरब के यहाँ इस बात की बड़ी हया है, बच्चियां छोटी छोटी सी होती हैं, वो खाना मर्दों के साथ नहीं खाती। हमारे अपने एक अजीज हैं,
हमारे एक दोस्त साथ थे उनके यहाँ जब हम गए खाने के लिए आए तो वो 7 साल की बच्ची थी, उसको हमने कहा कि आ जाओ हमारे साथ खाना खा लो, उसने फौरन कहा ला अना हरीम, मैं हरीम हूँ, औरत हूँ, लड़की हूँ, बच्ची हूँ, मैं तुम्हारे साथ कैसे खा रहा हूँ, अना हरीम। यानी ये आदतों में डाल दी। हमारे यहाँ बाकायदा बच्ची 12 साल की या 15 साल की भी तो कहते हैं अंकल से हाथ मिलाओ, अंकल रास्ते में चल रहे हैं दुकान पे खड़े हुए और बाकायदा तारुफ भी कराते हैं, साहब ये मेरी बेटी है, ये मेरी बीवी है, ये तारुफ भी करा रहे हैं। वजह क्या है कि इसमें कोई शर्म हया हम समझते ही नहीं, बाकायदा तारुफ कराया जाता है। एक साहब थे अल्लाह ताला उनकी मफ़रत करे, एक जगह जाना हुआ शादी में तकरीबन 20-25 साल पहले की बात है, तो मुझे तो खैर पता नहीं था, इतने में उनके घर वाले आए तो कहने लगे भाई ये हमारे होम मिनिस्टर हैं, ये मेरी बच्चियां हैं, ये फला हैं। मैं खैर चुप करके चला गया, उन्होंने क्या कहता, लेकिन बात यह है कि इन चीज़ों में हम हया और शर्म महसूस ही नहीं करते। बाकायदा तारुफ कराया जाता है, हाथ मिलाए जाते हैं, तो ये इसलिए कि गुनाह का ख्याल ही हमारे दिल से निकल गया, हम इसको गुनाह ही नहीं समझते, हम इसे गलत काम ही नहीं समझते। एक आदमी गलत काम नहीं समझेगा छोड़ेगा कैसे, और बच्चों को जब शुरू से गलत आदत पड़ जाती है तो जवान होने तक वो आदतें पुख्ता हो जाती हैं, छूटती नहीं। इसलिए बचपन ही से जहन में ये बिठाना चाहिए, मसलन बच्चियों के को ये कहो कि सलाम तो करें लेकिन हाथ मत मिला। अब वो छोटे छोटे बच्चे बच्चे बेटा हाथ मिलाओ, बेटा हाथ मिलाओ। अब वो बच्ची ठीक है 6 साल की है 7 साल की, कोई शक नहीं कि अभी बहुत छोटी बच्ची हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये आदतें पुख्ता हो जाती हैं। अलबत्ता औरतें औरतों से हाथ मिलाएं, मर्द मर्द से हाथ मिलाएं, इसमें शर्म न कोई कबाहत है, बल्कि इसको रिवाज देना चाहिए कि औरतें हाथ मिलाएं करें, क्योंकि आमतौर पर औरतें हाथ नहीं मिलाती, तो ये रिवाज देना चाहिए जो हो जो असल चीज़ है। तो गुनाह आदमी जब धड़ल्ले से करता है और गुनाह भी नहीं समझता तो उसको खूब जो है समझ ये कहता है कि साहब मैं को गुनाह का काम थोड़ी कर रहा हूँ। इसलिए मेरा अजीज, जब तक हम गुनाहों को तर्क नहीं करेंगे, छोड़ेंगे नहीं और गुनाह को गुनाह नहीं समझेंगे, उस वक्त तक हम जो है वो वल्लज़ीन जाहदू फीना हासिल नहीं कर सकते। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल मुजाहिद मन जाहद नफ्सा, मुजाहिद हकीकत में वो है जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करे। नफ्स के साथ जिहाद क्या है कि हर वो नाजायज चीज़ जो हमारे नफ्स को तो अच्छी लगती है लेकिन अल्लाह को नापसंदीदा है उस चीज़ को छोड़ दे। गीबत करने में बड़ा मज़ा आता है, इधर इधर की उधर उधर की इधर करने में बहुत मज़ा आता है, कानाफूसी करने में बड़ा मज़ा आता है। दो मुसलमान कहीं से आ रहे हैं, हमने आंखों को इशारा कर दिया, देखो आ रहे हैं। अब ये काम इसको हम बुरा नहीं समझते, गुनाह नहीं समझते। वैजा मर्रू बिहिम यतगामज़ून, कुरान ने कहा सूरह मुतफ़फ़्फ़िन देखिए, वैजा मर्रू बिहिम जब गुजरते हैं उनके पास से, यतगामज़ून आंखों से इशारे करते हैं आ गया। तो हमारे यहाँ भी होते हैं बाद औकात आँख दबा देते हैं, ये भी इशारा ही है। किसी को कोई बात कहनी हो तो उसको वहाँ हमारे उर्दू में कहते हैं आँख मारना, मिश्री साहब कहते हैं ताकि बात समझ में आ जाए वाजे तो, और जिसको उसने किया वो खूब समझता उस इशारे को, जैसे उसने इशारा किया उठ के चला गया बाहर। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम बुरा नहीं समझते लेकिन ये काफिरों की आदत। कुरान मजीद काफिरों और मुनाफिकीन का बयान कर रहा है कि वैजा मर्रू बिहिम, जब मुसलमान गुजरते हैं उनके सामने से, यतगामज़ून आंखों से इशारे करते हैं। इससे क्या मकसद उनका होता है, मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाना, उनको जताना ये बात कि हम तुम्हारे बारे में इशारे कर रहे हैं। अब उस बेचारे के दिल में न जाने क्या क्या ख्याल आते हैं, पता नहीं क्या हमारे बारे में इसने बात की, क्या इशारा किया है, अल्लाह जानता है। तो जिस तरीके से वो इशारे करना गलत है, इसी तरीके से एक मुसलमान को भी चाहिए कि इनसे बचे, ये गुनाह के काम। कुरान मजीद ने फरमाया जिस तरह कुफार दुनिया में मजाक उड़ाते हैं मुसलमानों का, अल्लाह ताला कयामत के दिन इनका मजाक उड़वाएंगे। बाद रिवायतों में आता है इनसे कहा जाए कि आओ जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, और जब भागते हुए आएंगे करीब पहुंचेंगे बंद कर दिए जाएंगे। तो दुनिया में जिस तरीके से ये मजाक उड़ाते थे, आखिरत में इनका भी मजाक उड़ेगा। तो बहरहाल मजाक तो वैसे भी नहीं उड़ाना चाहिए, और अगर किसी मुसलमान का मजाक उड़ाना तो ये वैसी गुनाह की बात और भी ज़्यादा। तो बहरहाल हर ऐसा गुनाह जिसमें लज्जत आ रही है, मज़ा आ रहा है, हमारा नफ्स मज़ा ले रहा है, उस गुनाह से बचना चाहिए। याद रखिए इंसान की नफ्स की लज्जतों की कोई हद और इंतहा नहीं है। जब एक गुनाह करता है
करता रहता है उसमें मजा खत्म हो जाता है कि यार अब कुछ और करना चाहिए, इसमें मजा नहीं आ रहा, फिर एक और तरीका ढूंढता है, फिर वो गुनाह करना शुरू कर देता है, उसमें भी एक दिन मजा खत्म हो जाता है, फिर कहता है एक और गुनाह करना चाहिए। आप यूरोप में अगर आप देखें तो वहां जिना बिर रजा तो आम सी बात, यानी इस पर कोई कदगन नहीं है, ना हुकूमत की तरफ से, ना मजहब की तरफ से, ना अखलाक की तरफ से। अगर दो मर्द और औरत बाहम मिलना चाहते हैं अपनी रजामंदी से तो वहां इस पर यह कोई जुर्म नहीं है। हाँ, जुर्म यह है कि जो है वो कोई आदमी जबरदस्ती कर किसी के साथ ऐसी सूरत में, लेकिन जब हालांकि जिना भी रजा भी वहां आम है, इतना है कि पूछो नहीं, लेकिन उसके बावजूद चूंकि ये करते करते ख्वाहिश के दिल में भाई अब इसके तो मजे ले लिए, अब ये करो कि जानबूझ कर जबरदस्ती किसी के साथ जो है जबरदस्ती करो, फिर इसका भी मजा खत्म हो गया तो तीसरे गुनाह की तरफ। तो मजे कभी खत्म नहीं होते, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान दिल के फिर भी कम निकले, इंसान की हजरतें कभी खत्म नहीं होती। कारे दुनिया कशे तमाम न कर, दुनिया के काम कभी इंसान पूरे नहीं कर सकता, एक खत्म होता दूसरा शुरू हो जाता है। मैं याद है अच्छी तरह हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह भाई मैं तो बच्चों से फारिग हो गया, बस मैं बेफिक्र हूँ, लेकिन बाद में पता चला अपने कि भाई हाँ भाई तो फारिग फारिग कर नहीं, भाई कहाँ फारिग है, अब पोता पोतियों की फिक्र है, नवासा नवासियों की फिक्र है, फारिग कहाँ होते हैं। एक साहब अभी मौजूद है, यहाँ नहीं है, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा कि भाई मैं तो बस अब फारिग हो गया माशाल्लाह, मैंने अपने बच्चों को फैक्ट्री कर दी है, ये कर दिया वो कर दिया, मैं तो अल्लाह अल्लाह करूँगा आराम से। तो कुछ दिन के बाद मैंने पूछा कहाँ हो भाई, नजर नहीं आ रहा, अब तो तुम फारिग हो बिल्कुल। तो पता चला कि नहीं, एक और फैक्ट्री अपनी खोल ली है, बेटे को जो दी थी वो तो थी, फिर एक और खोल ली है, अब वहाँ उस फैक्ट्री पर मेहनत कर रहे हैं क्योंकि नए सिरे से काम कर रहे हैं। तो बात यह है कि ये मरते दम तक भी जो है ना वो खत्म नहीं होती आरज़ूएं हैं करते इंसान की, और ख़ासकर जैसे जैसे बुढ़ापा आता जाता है पैसे की हवस और पैसे की मोहब्बत, माल की मोहब्बत बढ़ती जाती है, बल्कि जवानी में मोहब्बत नहीं होती पैसे से। आपने देखा जवान पैसे खूब उड़ाते, यार दोस्तों के अंदर चले गए खूब उड़ा रहे, उन्हें पर ही नहीं होती चाहे खुद कमाया हुआ है बाप का कमाया हुआ। लेकिन जैसे जैसे बुढ़ापा आता जाता है वैसे वैसे वो अपने नोटों को पैसों को दांतों से पकड़ना शुरू कर देता, फिर वो हाथ से नहीं पकड़ता, फिर खर्च नहीं करता। तो जैसे जैसे बुढ़ापा आता है माल की मोहब्बत भी इंसान के दिल में पैदा होती है। इसीलिए हमने अपने बुजुर्गों से ये बात सुनी कि कुछ पैसे जेब में ऐसे रखने चाहिए कि तुम सबका खैरात करते रहा करो ताकि आदत पड़ती रहे, 5-10 रुपए 20 रुपए ऐसे रखो खुले के जो आए दे दो। हज़रत मुफ्ती शेख साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक बात ऐसी दिल को लगी, एक फकीर आया मांगने वाले थे जैसे आम मांगने वाले होते हैं, उन्होंने निकाल के कुछ दे दिया, तो किसी ने कहा कि आपने इसको दे दिया हालांकि तो मुस्ताहिक भी नहीं। तो फरमाया कि भाई बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसके हम मुस्ताहिक नहीं हैं, अल्लाह हमें फिर भी देता है, हम भी बहुत सी ऐसी चीज़ों के चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिसका इस्तेहकाक नहीं रखते, अल्लाह बगैर इस्तेहकाक के हमें दे रहा है, इसलिए अगर इस्तेहकाक नहीं भी रखता था तब भी दे, क्योंकि ये कोई वाजिब चीज़ तो है नहीं, सदका है, नफली है, खैरात है, अल्लाह के लिए दे रहे हो तो जो हाथ आ रहा है सामने दे दो। और कौन सा आपने उसको 10-20 हज़ार रुपये दे दिए, 5-10 रुपये अगर दे दिए उससे आपका क्या नुकसान है और उसका क्या भला होगा, मुमकिन है उसका कुछ भला हो जाए, हमारा लेकिन कोई नुकसान नहीं, इसलिए देने में कोई हैरत की बात नहीं। उसके बाद से अल्हम्दुलिल्लाह दिल में, वरना पहले ये बात आती थी कि ऐसे लोगों की हौसला अफजाई ना की जाए, अलबत्ता इतनी बात ज़रूर है कि मस्जिद में जो लोग मांगने वाले हैं उनको मस्जिद में ना दिया जाए, क्योंकि मस्जिदें अल्लाह का घर है, यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमा दिया वअन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअ अल्लाहि अहदा, मस्जिदें अल्लाह का घर है, यहाँ अल्लाह के सिवा किसी को मत पुकारो। तो अल्लाह को छोड़ के लोगों से मांगना ये मुनासिब नहीं। अगर आप ज़रूरतमंद समझते हैं तो ठीक है, मस्जिद से जब बाहर चला जाए उसकी ज़रूरत पूरी कर दीजिए, अगर आप ये समझते हैं कि ज़रूरतमंद है तहकीक कर लीजिए। और अब तो चूंकि ये पता ही नहीं चलता कि ज़रूरतमंद कौन है, गैर ज़रूरतमंद कौन है, इसलिए एहतियात तो बहरहाल करनी चाहिए, क्योंकि आपके पैसा नाजायज ना जाए, ख़ास तौर पर जब वाजिब चीज़ कोई निकाल रहे हो जैसे ज़कात है, तो ऐसी चीज़ों में एहतमाम करना चाहिए कि हम सही जगह पर उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि अगर हमारा फरीजा अदा नहीं होगा हमारी अपनी गफलत की वजह से तो वो हमारे जिम्मे बाकी रहेगा। इसलिए जब ज़कात वगैरह जो वाजिब चीज़ें हैं उनको निकालें तो उसमें एहतमाम करें, अलबत्ता जहाँ तक नफली इबादत हैं उसमें हम
किसी की भी मदद कर सकते हैं। हत्या के नफली चीज जो है वो कोई अगर मालदार ने भी ले ली तो कोई हरज की बात नहीं। और इसी पर बहरहाल एक चीज ये ध्यान में आ गई कि कुर्बानी का जो गोश्त होता है ये हम ईसाइयों को भी दे सकते हैं, हिंदुओं को भी दे सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है इसमें। तो बहरहाल असल मकसद ये था कि हम ख्वाहिशात नफसानी जो हमारे दिल में पैदा होती हैं, गुनाह करने के दाइये पैदा होते हैं, उनसे अपने आप को बचाएं। अगर नहीं बचाएंगे मेरे भाई तो फिर इंसान गुनाहों में की दलदल में फंसता चला जाता है। और ख़ास तौर पर जब कोई ना हो और गुनाह को दिल चाह रहा हो, उस वक्त आदमी अगर सिर्फ इस ख्याल से बचता है कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं, तो इंशाल्लाह यही असल तक्वा ज़ालिका मिन तक्वल क़ुलूब, ये है क़ुलूब का तक्वा कि आदमी तन्हाई में भी गुनाह में ना पड़े। वरना तन्हाई में तो आदमी कहता कोई भी नहीं। यही वजह है कि जो रोज़ा है वो बड़ी अहमियत इसीलिए रखता है कि आज जिसने रोज़ा रखा हुआ है वो अकेले में है, कमरे में है, कोई भी नहीं है, फ्रिज भी मौजूद है, पानी भी है, खाना भी है, लेकिन नहीं खाते। तो पता है कि मैं खाऊंगा रोज़ा मेरा टूट जाएगा, कोई नहीं देख रहा, अल्लाह तो देख रहा है। हालांकि ऐसा कर सकता है कि खा ले और लोगों के साथ आके अफ्तारी भी कर ले, सब से कहेंगे हम भी रोज़ेदार हैं, कोई भी नहीं कहेगा भाई रोज़ेदार, लेकिन ये अल्लाह का खौफ होता है इंसान को। तो इसीलिए फरमाया कि रोज़ा जो है उसकी जज़ा मैं खुद दूंगा। रोज़ा एक ऐसा अमल है अल्लाह ताला फरमाया इसका जज़ा, एक हदीस में आता है इसकी जज़ा मैं खुद हूँ, और एक में यह कि इसकी जज़ा मैं खुद दूंगा। देंगे हम सारी चीज़ों की जज़ा अल्लाह ताला, लेकिन उसके लिए एक हद है, लेकिन इसके लिए कोई हद नहीं। तो बहरहाल वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना का मतलब यही है कि हम अपने नफ्स के साथ जिहाद करें, जो गुनाह के उमूर हैं उनको तर्क करें, और जो ख्वाहिशें दिल में नाजायज हमारे पनपती हैं, पैदा होती हैं, और दिल नफ्स जो है इस बात का तकाजा करता है कि ये गुनाह कर लो, ये गुनाह कर लो, ये गुनाह कर लो, अगर आपने रुकावट डाली, दिल तोड़ दिया, गुनाह नहीं किया, तो इंशाल्लाह नफ्स कमज़ोर हो जाए। किसी ने कहा कि ये नफ्स जो है, जो आदमी इसके सामने गीदड़ बन जाता है तो ये उसके सामने शेर बन जाता है, लेकिन अगर नफ्स के सामने आप शेर बन गए तो फिर ये गीदड़ बन जाए। आप दो चार मरतबा रुकावट डालिए, नफ्स को गलत काम करने का कह रहा है कि अभी नहीं करूँगा, मैं नहीं करता ये काम, हरगिज़ नहीं करूँगा, आप दो चार दफा करके देखिए, इंशाल्लाह फिर आहिस्ता आहिस्ता ये नफ्स जो है गिदड़ बन जाएगा। हिम्मत नहीं हुई है आपके सामने सर उठाने की, लेकिन अगर हम करते रहे तो ये नफ्स शेर बन जाता है, कैसे नहीं करेगा, पिछली दफा तो किया था, अब क्या है करने में। फिर नफ्स इंसान को इस तरह डांटता है, चल अब कर लेना कोई बात नहीं, बाद में तौबा कर लेना, तौबा का दरवाजा कौन सा बंद हो गया। तो इंसान के दिल में इस तरह से ख्याल डाल के इंसान से गुनाह करा लेता है कि अल्लाह ताला बड़े गफूर रहीम, वो बड़े नुक्ता नवाज है, ये सारी बातें हमें याद आती। लेकिन मेरे अजीज़ो बस बात वही है जो मैं पहले भी कई मरतबा कहता रहता हूँ कि ख्वाहिशात नफसानी से बचिए। गाना बजाना है और इसी तरीके से नाजायज उमूर हैं, मिस गैदरिंग हैं, शादी ब्याह के अंदर गलत रसूमात हैं, उनसे आप बचें। हम नहीं बचेंगे तो कौन बचेगा? और अगर किसी को ये पता ही नहीं चलेगा कि ये गलत काम है तो आपकी शिरकत को समझेंगे जब ये आया हुआ है तो भाई सही होगा तो आया है ना, ये गलत होता तो ये क्यों शरीक होता। लेकिन इस मौके पर बस मैं वही बात कहता हूँ कि चंद दिन रुक जाइए गाने बजाने से, यहाँ यानी दुनिया में अपने नफ्स को मार लीजिए और चंद दिन रुक जाइए, गाने मत सुनिए, म्यूजिक मत बजाइए ना सुनिए, चंद दिन रुक जाइए गाने बजाने से यहाँ, शौक से जन्नत में फिर गाते बजाते जाइए। अल्लाह ताला जब जन्नत में ले जाएगा वहीं सब शौक पूरे हो जाएंगे, लेकिन अगर दुनिया ही में सारे शौक पूरे कर लिए तो वहाँ के लिए हम क्या बाकी रखेंगे भाई। मर्द के लिए सोना हराम, लेकिन वहाँ ताज पहनाए जाएंगे, कंगन पहनाए जाएंगे, जैसे बादशाह जो है सोने का ताज पहनते हैं, हालांकि उनके लिए भी जायज़ नहीं है, लेकिन दुनिया के अंदर बादशाह कंगन भी पहनते थे सोने के और ताज भी पहनते थे, क्योंकि असल मुसलमानों के लिए कि अल्लाह ताला वहाँ पहनाएंगे इंशाअल्लाह। इसी तरीके से रेशम का कपड़ा है, खालिस रेशम, वो मिक्स रेशम मुराद नहीं है इससे, खालिस रेशम, वो मर्द के लिए हराम की, औरतों के लिए हलाल है, लेकिन मर्द के लिए हराम है, लेकिन आखिरत में इंशाअल्लाह जन्नत में रेशम भी मिलेगी। यहाँ कहा गया कि दाढ़ी रखो भाई, लेकिन जन्नत में दाढ़ी नहीं हो, वहाँ पर जो है वो जो है, यहाँ इंसान चाहता है कि मैं दाढ़ी ना रखूँ, लेकिन अल्लाह कहते रखो, कि नफ्स के खिलाफ है, मुजाहिदा है इसमें, ये नफ्स के खिलाफ, आप नफ्स को कुचल दीजिए और अल्लाह ताला उसके रसूल की बात को मान लीजिए,
दिल टूटेगा थोड़ी देर के लिए, तोड़ दीजिए, लेकिन अल्लाह का हुक्म ना तोड़िए। मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह का वाक्य है ना, वो एक शख्स को देखा के बहुत बड़ा शायर था, तो वो दाढ़ी मुड़ा रहे थे, तो उन्होंने फौरन कहा कि आगा रेशमी तराश भाई, तुम दाढ़ी कटा रहे हो? तो उन्होंने जवाब दिया जैसा कि आज भी बहुत से लोग जवाब देते कि रेशमी तराशम भले दिले कसरा नमी तराशम, क्या मैं दाढ़ी कटा रहा हूँ किसी का दिल तो नहीं तोड़ा? मतलब इधर तुम तो दिल तोड़ लो, हमें क्या कि हमारा दिल तोड़ दिया तुमने। तो उन्होंने बड़ा उमदा जवाब दिया कि भले दिले कसरा नमी तराशी वलाकिन दिले रसूल भी तराशी, तू तो रसूलुल्लाह का दिल छीन रहा है, अल्लाह के रसूल ने जिस काम का हुक्म दिया है तुम उनके खिलाफ कर रहे हो, तो तुम अल्लाह के रसूल का दिल नहीं तोड़ रहे? उसकी आंख खुल गई इस जवाब से, और उसने फौरन कहा कि जजाक अल्लाह के चश्मा बाज कर दी, मराबा जाने जा हम रात कर दी, अल्लाह ताला तुझे जजा दे, तूने आज मेरी आंखें खोल दी, मैं तो रोज ये काम करता था, ये समझते ही नहीं था कि गुनाह का काम। अल्लाह के रसूल का दिल कहता कि दिले रसूल में तराई तराशी वो गोई के दिले कैसे कैसे राना में तराशा, यानी अल्लाह के रसूल का दिल तोड़ रहा है और कहता है कि मैं किसी का दिल छीनता नहीं। तो हकीकत यह कि बात आती समझने की बात, आदमी की बात समझ में आ जाए, यकीनन बहुत से गुनाह हम करते हैं, लेकिन जब हमें समझ में आ जाए कि भाई ये गुनाह है इससे बचना चाहिए, तो फिर बचने की कोशिश कीजिए। अलबत्ता उसमें मैं तो खुद कहता हूँ कि ये ऐसे गुनाह हैं कि हमारा इर्द गिर्द हमारा माहौल हमारे अजीज अकारिब हमारी मुखालफत करेंगे, लेकिन चंद दिन की बात, चंद दिन की बात है, यही लोग आपसे दुआ के लिए आएंगे, भाई दुआ करें हमारे लिए, बच्चा बीमार है दुआ कीजिएगा। जो लोग आज आपको ताने दे रहे हैं, कल यही लोग आकर आपसे दुआएं कराएंगे, यही आपसे आकर जो है वो कहेंगे कि साहब हमारे लिए दुआ कर दीजिए हमारा बच्चा बीमार। लेकिन ये किससे कराएंगे? जब वो समझ लेंगे कि नहीं अपने दीन पर पक्का है। याद रखिए दुनियादार अपनी दुनिया नहीं छोड़ता, हम अपना दीन क्यों छोड़ दें? क्या दीन ऐसा ही है कि जिस किसी के कहने पे भी हम आगे छोड़ दें? दुनियादार तो अपनी दुनिया अपनी रस्म अपना रिवाज नहीं छोड़ता, वो सारे काम कर रहे थे, छोड़ो मियाँ हम तो करेंगे, ठीक है तुम करोगे तो हम भी अपने करेंगे भाई, हम तो अपने अल्लाह रसूल की बात मानेंगे ना, आप दीन क्यों छोड़ते हैं भाई? वो अपनी दुनिया नहीं छोड़ते, आप अपना दीन छोड़ देते हैं। तो गोया कि हमारी नजर में दीन की कोई हैसियत नहीं, कोई अहमियत नहीं, हमें चाहिए कि अपने दीन की अहमियत को अपने पेशे नजर रखें। अलबत्ता इतनी बात जरूर है कि सामने वाले से बात इस तरह से करें कि दीन की अहमियत भी उजागर हो जाए उसके दिल में, अजमत पैदा हो जाए और अपनी गलती का भी एहसास हो जाए, उसको शर्मिंदा मत करें। उस मौके पर तो खास तौर पर जिस वक्त कोई गुनाह में मुब्तला है उस वक्त नसीहत मत कीजिए, आपकी नसीहत रायगा जाएगी, बेकार जाएगी। हाँ बाद में जब उसका दिल नरम हो किसी वक्त फिर उसको नसीहत कीजिए, फिर समझाइए, इंशाल्लाह आपकी बात मानेगा। और तरीके से अगर आप गुफ्तगू करेंगे बात करेंगे, कोई ऐसा मुसलमान नहीं है जो आपकी बात न सुने, फिर आपकी बात भी सुनेगा, उसके दिल पर असर भी करेगी। अल्लाह से अकेले में दुआ भी कीजिए कि अल्लाह इसके मैंने जो बात कही है इसके दिल में उतर जाए, इंशाल्लाह अगर वो नेकी पर आ गया तो जो अजर व सवाब अल्लाह ताला उसे देंगे उसे तो महरूम नहीं फरमाएंगे, लेकिन तुम जो सबब बने हो तुम्हें भी महरूम नहीं फरमाएंगे। तो हमें बहुत ही एहतिमाम के साथ इस बात का ख्याल रखना चाहिए, हम मुसलमानों के साथ रहें तो मोहब्बत के साथ नरमी के साथ, और ख़ास तौर पर जो बात है सच्ची बात यह है कि इन्नल्लाह युहिब्बुर रिफ्क, अल्लाह ताला नरमी को पसंद करता है, वही होती है आला रिफ्क, और अता भी रिफ्क का भी फरमाते हैं, सख्ती पर नहीं फरमाते। तो नरम सलूक तो रखें लोगों से, सख्ती मत करें, और ऐसे तरीके समझाएं कि उसकी दिल में बात उतर जाए, क्योंकि ये और अल्लाह से दुआ करिए, क्योंकि दिल में उतारना अल्लाह का काम, हमारा काम तो कह देना है। अलबत्ता अल्लाह ताला से ये दुआ जरूर करें कि अल्लाह मेरी जबान में इतने तासीर पैदा फरमा दीजिए कि इसके कल्ब पर मेरी जबान की बात असर कर जाए, ये दुआ करके आप बात कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जरूर उसके दिल में तासीर पैदा फरमा देंगे अगर उसको अल्लाह ने हिदायत दे दी। वरना तो कितने अम्बिया अलैहिस्सलाम ऐसे गुजरे हैं कि उन्होंने तबलीग की है, हिदायत की बात की है, उन लोगों ने नहीं बात मानी, बल्कि अम्बिया को तकलीफें पहुँचाई हैं, मारा पीटा भी है, कितने अम्बिया हैं। इसलिए अगर थोड़ी बहुत कोई हमें कुछ कह दे तो उस पर नाराज होने की जरूरत नहीं है, ये तो वो समझ लीजिए तमगा है जो अम्बिया अलैहिस्सलाम को सजा है।
लोग बेवकूफ़ भी कहेंगे, पागल भी कहेंगे, दीवाना भी कहेंगे, न जाने जो कुछ कहेंगे, लेकिन अगर दीन के दीन पर चलने की वजह से कोई कहता तो कहता रहे भाई। हमसे ज़्यादा तकलीफें तो सहाबाए किराम ने उठाई हैं, औलिया किराम ने उठाई हैं, अल्लाह के नेक बंदों ने उठाई हैं। तो अगर कोई बात हमें भी दीन की खातिर सुननी पड़ जाए तो सुन लो, क्या हो जाता है उससे। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि जब वो ये देख लेंगे कि आप मुखलिस हैं और दीन पर सही अमल कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह फिर आप ही की खिदमत में आएंगे कि हज़रत दुआ कर दीजिए। और मैं ऐसे कई बच्चों को जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह के जो पुख्ता तरीके से अपने दीन पर डटे हुए हैं, चल रहे हैं, अल्लाह ताला ने आज उनकी इज्जतें बनाई हुई हैं, लोगों की निगाहों में उनकी इज्जत है। वजह क्या है? बामल होना चाहिए इंसान, बेअमल नहीं। जो बामल इंसान होता है अल्लाह ताला उसकी ज़बान में तासीर भी रखते हैं, उसकी बात पर लोग अमल भी करते हैं, और उसका मकसद लोगों को जलील करना भी नहीं होता, दीन की बात पहुंचानी है। भाई समझ लोगे फ़ायदा देगी, नहीं समझोगे तो बताइए, हमने तो अपना कम अज़ कम जिम्मा अदा कर दिया, अब आपके जिम्मे बात पड़ गई। हमारा तो काम समझाना है, मानो या ना मानो तुम, हम नेकोबद हुजूर को समझाए देते हैं, अच्छी बुरी बात बता दो। माँ बाप भी औलाद को समझाते हैं, बाज़ औक़ात औलाद मानती है, बाज़ औक़ात नहीं मानती, लेकिन माँ बाप समझाना छोड़ते नहीं है, आखिर तक समझाते रहते हैं कि बेटा ये काम देखो तुम्हारे लिए सही नहीं है, तुम ऐसा काम मत करो, ये तरीके इख्तियार मत करो। और बाद में जब परेशान हो जाता है तो माँ बाप भी दुआ भी करते हैं कि या अल्लाह ये अपनी नाहंजारी की वजह से, नाअहली की वजह से इसमें फंस गया, माफ़ कर दीजिए इसको। तो बहरहाल मेरे अजीज़ हो, अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमें पाने के लिए कोशिशें करते हैं तो हम लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम हाथ पकड़ कर उनको रास्ता बता देते हैं कि आओ इस रास्ते पर चलो, सीधे पहुंच जाओ। और साथ में बता दिया कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह ताला की याद से ही क़ुलूब को इत्मीनान हासिल होता है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि दिली इत्मीनान हमें हासिल हो जाए, सुकून हासिल हो जाए, तो वो गुनाहों में नहीं, गुनाहों में सुकून नहीं रखा हो, सुकून अल्लाह ताला की याद ही में है। मैं ये नहीं कहता कि जो अल्लाह के नेक बंदे उन्हें तकलीफें नहीं आती या बीमार नहीं होते, बाद लोग ये समझते हैं कि अच्छा आप भी बीमार हो, आप भी दवाई खाते। अरे भाई कोई दीन पर चलने का मतलब ये थोड़ी है, बाज़ औक़ात तो उसे और लोगों से ज़्यादा तकलीफें आती हैं, इसलिए ये मत समझिए कि फरिश्ता नहीं बन जाता, वो इंसान ही है हमारी तरह, लेकिन तकालीफ तो आती है बाज़ औक़ात, अल्लाह ताला दर्जात उसके बुलंद करते हैं, जिस मकाम पर पहुंचाना होता है उस मकाम पर पहुंचाना मकसद होता है। पिछली बार बुजुर्गों को आपने देखा कई कई साल हमारे हजरत 13 साल बीमार रहे, तकरीबन 13 साल मामूली हद तक, जिसमें शुगर भी है, खूनी बवासीर भी है, हाई ब्लड प्रेशर भी है, आर्जा कल्ब भी है, और खूनी जो बवासीर भी है, एक पेजिश है, एक बीमारी थोड़ी। लेकिन हमारा चेहरे पर आप नजर डालते तो वही हशाश बशाश चेहरा, कभी नजर ही नहीं आते थे कि बीमार भी। लोग तो माशाल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हैं भाई, सेहत तो आपकी बहुत अच्छी है, लेकिन ये तो अंदर वाला जानता है कि उसकी हालत क्या। अलबत्ता वो उस कैफियत में भी अपने अल्लाह को नहीं छोड़ते, बस ये अलामत है कि ये अलतकालीफ जो है इंशाल्लाह दर्जात में बुलंदी का दरिया है, ये जो है वो अजाब नहीं। अजाब कब होती है, मुसीबतें कब होती हैं, बीमारियाँ, जब इंसान अल्लाह की याद से गाफिल हो जाए, अल्लाह को याद करना छोड़ दे, नमाज पढ़ना छोड़ दे, शिकवा शिकायत करना शुरू कर दे। हर की शिकायत मत कीजिए, हर की शिकायत मत कीजिए, तकलीफ आ जाए शिकायत मत, हाँ उसको दूर करने की तकलीफ दुआ कीजिए, दवा भी करें, दुआ भी करें और दुआ कराइए भी। मैं नहीं कहता ना आए हम दुआ के वास्ते, बा खुदा से काश हम मिलते खुदा के वास्ते, इन बुजुर्गों के पास सिर्फ दुआओं के लिए मत जाओ। साहिब साहब का शेर कहते हैं कि मैं नहीं कहता कि ना आए दुआ के वास्ते, लेकिन साथ में ये कह दिया कि बा खुदा से काश हम मिलते खुदा के वास्ते, हम अल्लाह के लिए मिलते, अल्लाह को पाने के लिए इनको मिलते कि भाई ये अल्लाह की मार्फत इन्हें हासिल है, हम इनके पास जाएंगे हमें भी अल्लाह की मार्फत हासिल हो जाएगी, हम अपने मकसद के लिए ना जाएं। सिर्फ दुआ कराना मकसूद मना नहीं है कि दुआ ना करा, दुआ जरूर कराइए, लेकिन असल उनके पास जाना जो होना चाहिए वो ये कि हमें भी अल्लाह की मोहब्बत हासिल हो जाए, इनकी सोहबत में रह के अल्लाह की याद और इत्मीनान और सुकून जो इन्हें हासिल है अल्लाह हमें भी अता फरमा दे। तो उन्हें भी तकलीफें परेशानियां सब आती हैं, लेकिन उन तकालीफ और परेशानी पर भी वो अल्लाह ताला की रजा का इजहार करते हैं कि अल्लाह हम राजी हैं आपकी तकलीफ देने पर, लेकिन हम चूंकि कमजोर हैं अपने फजल व करम से इस तकलीफ को दूर फरमा दीजिए, हम इस तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकते, तकलीफ दूर करने की दुआ कीजिए।
लेकिन अल्लाह ताला के उस बीमारी इस तकलीफ के बारे में शिकवा शिकायत मत कीजिए। बस यही फ़र्क है एक आम आदमी में और एक अल्लाह वाले में कि वो तकलीफ की शिकायत नहीं करता, हाँ तकलीफ की दूर करने के लिए अल्लाह से दुआ करता रहता है। तो बहरहाल मेरे अजीज, वो इस दुनिया में ख़ास तौर पर अब जो हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, गुनाह के दरवाजे चौपट खुले हुए हैं, ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह से मदद मांगे कि अल्लाह आप हमें गुनाहों से बचाएंगे आफियत के साथ। देखिए गुनाहों से बचाना ये भी है कि एक पुलिस वाला खड़ा हो जाए सर डंडा लेके करके दिखाई बता दो फिर, और एक ये है कि अल्लाह ताला हमारी पर्दापोशी फरमाए, और पर्दापोशी फरमाते हुए अल्लाह ताला हमें अपना दिल में इतना खौफ, दिल में डर हमें हमारे दिल में डाल दें कि अपनी आजमत इतनी दिल में पैदा फरमा दें कि गुनाह करने की जरूरत ना हो सके। बस ये असल चीज़ कि अल्लाह ताला हमारी पर्दापोशियाँ फरमाए, हमें हर शख्स गुनाहगार, कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई खराबी खामी हर एक में है, ज़रूरत इस बात की कि अल्लाह ताला से हम रुजू करते रहें कि अल्लाह ये खामी है दूर फरमा दीजिए, ये परेशानी है दूर फरमा दीजिए। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हम सबको आमाल सालेहा की तौफीक अता फरमाए और सही दीन मदीन पर चलने की तौफीक दे। अब आइंदा बुध को तो बयान होगा नहीं, बस इतनी बात मैं अर्ज़ कर दूँ, जो लोग कुर्बानियाँ कर रहे हैं अल्लाह ताला से इखलास से नीयत बांध दी, फतीबू बिहा नफ्सा, दिल की खुशी के साथ कुर्बानी कीजिए, दिल में रंज ना हो बल्कि खुशी का इजहार हो कि अल्लाह ने हमें मौका दिया कि हम उसके लिए कुर्बानी कर रहे हैं। तो नफसानी ख्वाहिशात से बचते हुए, रियाकारी से, दिखलावे से बचते हुए खालिसतन यह अमल अल्लाह की रजा के लिए कीजिए। यकीनन जब हम इस तरह करेंगे तो हदीस में आता है कि कुर्बानी का जानवर का जब खून अभी ज़मीन पर गिरता नहीं है कि अल्लाह ताला उसकी मगफिरत फरमा दे। अल्लाह ताला अपने फ़ज़्ल व करम से हमें आमाल सालेहा की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين। يا الله يا ايام جو قيمتي ايام چل رہے ہیں ان کی ہمیں صحیح معنی میں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما, اپنے نام کا ذکر فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما, اے اللہ تسبیح تحمید تکبیر تحلیل کی ہمیں توفیق عطا فرما, کثرت کے ساتھ ذکر کرنے کی اور اعمال صالحہ کی ہمیں توفیق عطا فرما, اے اللہ رات کی इबादतें भी नसीब फरमा, तहज्जुद पढ़ने की भी तौफीक अता फरमा, रातों को जाग कर या अल्लाह सरगोशियाँ करने की भी तौफीक अता फरमा, मनाजात की भी तौफीक अता फरमा, अपनी मोहब्बत हमें अता फरमा दे, अपने जिक्र फिक्र की हमें तौफीक अता फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह हम बहुत कमज़ोर हैं, बहुत ही कमज़ोर हैं, ए अल्लाह जिस्मानी एतबार से भी कमज़ोर हैं, रूहानी एतबार से भी कमज़ोर हैं, आप अपने फ़ज़्ल व करम से हम पर करम फरमा दीजिए, रहम फरमा दीजिए और हमारी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमा दीजिए। या अल्लाह इन अय्याम में, ए अल्लाह इन अय्याम की जो फ़ज़ाइल हैं वो हमें अता फरमा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आमाल सालेहा की तौफीक अता फरमा दीजिए, ऐसे कामों की करने की तौफीक अता फरमाइए जिनसे आप राज़ी होते हों और ऐसे कामों से बचने की तौफीक अता फरमाइए जिनसे आप नाराज़ होते हों। जब तक जिंदा रहें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल की तौफीक अता फरमा।